खांसी जुकाम के लिए आटे की भूसी का घरेलू नुस्खा। दोस्तों, खांसी जुकाम हर बदलते मौसम के साथ आने वाली समस्या है। खांसी बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी, साइनस इन्फेक्शन जैसी परेशानियों के लिए हमारी ही किचन में कई ऐसे घरेलू नुस्खे छिपे होते हैं जिनसे खांसी जुकाम जैसी बीमारियां ठीक हो जाती हैं। आइए जानते हैं खांसी जुकाम के लिए आयुर्वेदिक घरेलू उपचार। जुकाम और खांसी के लिए आपने क्या करना है? गेहूं की भूसी यानी आटे को छानकर उसकी भूसी निकाल लें। 10 ग्राम गेहूं की भूसी, 5 लौंग और थोड़ा सा नमक पानी में मिलाकर इसे उबाल लें और इसका काढ़ा बनाएं। इसका 1 कप काढ़ा पीने से आपको तुरंत आराम मिलेगा। इस काढ़े को आप 3 दिन तक दिन में 2 बार पिएं। हालांकि जुकाम आमतौर पर हल्का फुल्का ही होता है, जिसके लक्षण 1 हफ्ते या इससे कम समय के लिए रहते हैं। गेहूं की भूसी का प्रयोग करने से आपको तकलीफ से निजात मिलेगी और जितना हो सके गर्म पानी पिएं। आपके गले में जमा कफ खुलेगा और आपको जल्दी आराम मिलेगा। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। फिर मिलेंगे किसी नए आयुर्वेदिक नुस्खे के साथ। नमस्कार। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो उसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं और उस बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको भविष्य में आने वाली हमारी सारी वीडियोस सबसे पहले मिले।